जरा सोचिए, एक ऐसी आवाज जो पूरी दुनिया में रिकॉर्ड तो हुई है, लेकिन आज तक कोई भी विशेषज्ञ ये नहीं जान पाया कि वो आ कहां से रही है। आज के इस विश्लेषण में हम एक ऐसे ही रहस्य में गोता लगाने वाले हैं जिसने दशकों से अच्छों को हैरान कर रखा है। हम बात कर रहे हैं एक बेहद रहस्यमयी श्रवण पहेली की। कल्पना कीजिए, रात के बज रहे हैं 3। पूरे शहर में एकदम सन्नाटा पसरा है और हर कोई गहरी नींद में है। लेकिन तभी एक अजीब सी लगातार गूंजने वाली लो फ्रीक्वेंसी आवाज कुछ खास लोगों को अचानक नींद से झकझोरकर जगा देती है, जबकि बाकी दुनिया आराम से सो रही होती है। अजीब बात है ना? ये आवाज बस हवा में तैरती हुई महसूस होती है, जिसकी कोई दिशा समझ नहीं आती। अब आप सोच रहे होंगे कि इस घटना में सबसे अजीब बात क्या है। वो ये है कि आसपास कोई भी मशीन नहीं चल रही होती, आवाज का कोई भी सोर्स नहीं होता, और सबसे बड़ी बात, हर किसी के पास इस आवाज को सुनने की क्षमता भी नहीं होती। मतलब अगर एक ही कमरे में 2 लोग मौजूद हैं तो हो सकता है कि ये आवाज एक इंसान को पागल कर दे, जबकि दूसरे को भनक तक न लगे। बिल्कुल सन्नाटा। तो चलिए पहले इसे एक नाम देते हैं। दुनिया भर में इस घटना को द हम कहा जाता है। आसान शब्दों में कहें तो ये एक लगातार सुनाई देने वाली बहुत ही लो फ्रीक्वेंसी की गूंज या भिनभिनाहट है, जो दुनिया की आबादी के एक बहुत ही छोटे से हिस्से को प्रभावित करती है। जिन लोगों ने इसे सुना है वो इसका वर्णन कैसे करते हैं? वो कहते हैं कि ये कुछ ऐसा है जैसे बहुत दूर कोई भारी ट्रक अपना इंजन चालू करके खड़ा हो, या फिर कोई बहुत बड़ी अदृश्य मशीन लगातार चल रही हो। ये कोई तीखी, कानों को चुभने वाली आवाज नहीं है, बल्कि ये एक भारी गड़गड़ाहट है जिसे आप अपने कानों से ज्यादा अपने शरीर के अंदर महसूस करते हैं। और ये किसी एक शहर या देश की बात नहीं है, ये एक ग्लोबल मिस्ट्री है। दुनिया भर से इसकी हजारों रिपोर्ट सामने आ चुकी हैं। अक्सर ये देर रात में सुनाई देती है, वो भी बिल्कुल सुनसान और अलग-थलग इलाकों में। यहाँ तक कि लोग अपने घरों में दरवाजे खिड़कियां बंद करके बैठे होते हैं, फिर भी उन्हें सुनाई देती है। जानते हैं क्यों? क्योंकि ये लंबी लो फ्रीक्वेंसी वाली तरंगे ठोस कंक्रीट की दीवारों और कांच की खिड़कियों को बड़ी आसानी से पार कर जाती हैं। हिमालय में गूंज। अगर हम भारत के हिमालयी क्षेत्रों की बात करें तो वहां रहने वाले स्थानीय ग्रामीणों ने रात के वक्त कुछ बहुत ही अजीब कंपन महसूस किए हैं। उनका कहना है कि उन्हें एक ऐसी गूंज सुनाई देती है जो सीधे जमीन के बहुत नीचे से आती हुई लगती है। और सबसे चौंकाने वाली बात यह है कि आसपास कोई भी ऐसा स्पष्ट भौगोलिक या औद्योगिक कारण नहीं है जो इस आवाज को पैदा कर सके। विज्ञान बनाम अज्ञात। तो आखिर ये आवाज आ कहां से रही है? अगर हम विशेषज्ञों के डेटा पर गौर करें तो उनका मुख्य फोकस प्रलेखित औद्योगिक और पर्यावरणीय कारणों पर है। वैज्ञानिक डेटा स्पष्ट रूप से लो फ्रीक्वेंसी वाली ध्वनि तरंगों की ओर इशारा करता है। विशाल औद्योगिक मशीनें, दूर स्थित पावर ग्रिड या भारी कारखाने ऐसी तरंगें पैदा करते हैं जो बिना अपनी ताकत खोए मीलों तक का सफर तय कर सकती हैं। ये तरंगें इतनी पावरफुल होती हैं कि इमारतों और जमीन को भी पार कर जाती हैं, और कुछ इंसानों के कान इन खास आवृत्तियों को पकड़ने के लिए बहुत ज्यादा संवेदनशील होते हैं। वहीं दूसरी तरफ इंटरनेट पर आपको बिल्कुल अलग ही थियरीज मिलेंगी, जैसे कोई गुप्त अंडरग्राउंड बेस, धरती के मैग्नेटिक फील्ड में बदलाव या फिर एलियन तकनीक। लेकिन सच कहूं तो सबसे अहम बात यह है कि इन सभी विस्तृत साइंटिफिक आकलनों और इंटरनेट की थियरीज के बावजूद कुल मिलाकर 0 यानी 0 ऐसी थियरीज हैं जो दुनिया के हर एक मामले के लिए एक स्पष्ट और पक्का स्पष्टीकरण दे सके। मनोवैज्ञानिक भय। और यहीं से इस पूरी घटना का सबसे डरावना पहलू शुरू होता है, इसका मेंटल टॉर्चर। असली डर ये नहीं है कि आवाज कहां से आ रही है। असली मनोवैज्ञानिक भय तब पैदा होता है जब आपको एहसास होता है कि पूरे कमरे में सिर्फ और सिर्फ आप ही इस पागल कर देने वाली आवाज को सुन रहे हैं। सोचिए, आपके परिवार के सदस्य या आपके दोस्त आपसे कह रहे हैं कि उन्हें एकदम सन्नाटे के अलावा कुछ सुनाई नहीं दे रहा है। इससे मन में एक गहरा, भयानक आत्मसंदेह पैदा होने लगता है। जो लोग लगातार इस आवाज को सुनते हैं वो खुद अपनी ही वास्तविकता पर शक करने लगते हैं। वो सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि कहीं उनका अपना दिमाग ही तो हवा में से ये आवाज पैदा नहीं कर रहा है। यह एहसास इंसान को अंदर से बिल्कुल अकेला कर देता है, और ये अकेलापन तब और भी गहरा हो जाता है जब वो खुद से पूछते हैं, क्या आधी रात के उस घुप अंधेरे और सन्नाटे में उनका दिमाग उस पूर्ण शांति को कुछ गलत तो नहीं समझ रहा?
जाहिर सी बात है, जब आवाज़ का कोई बाहरी सोर्स नहीं मिलता तो खुद के ही दिमाग पर शक होना बहुत ही स्वाभाविक है। या फिर हो सकता है कि सच कुछ और ही हो। एक बहुत ही वास्तविक संभावना ये भी है कि हमारे पर्यावरण में ये लो फ्रीक्वेंसी वाली औद्योगिक ध्वनि तरंगे सच में मौजूद हैं। जैसा कि एक्सपर्ट्स का डेटा बताता है, ये भारी तरंगे मीलों तक सफ़र कर सकती हैं। मतलब आवाज़ कोई भ्रम नहीं है, बस बात इतनी सी है कि दुनिया के कुछ ही लोगों के पास वो खास बायोलॉजिकल संवेदनशीलता है जो इन छिपी हुई पर्यावरणीय आवृत्तियों को पकड़ सकती है। तो कुल मिलाकर आज का ये विश्लेषण हमें इस निष्कर्ष पर लाके छोड़ता है कि हम शायद एक ऐसी साइंटिफिक वास्तविकता है जिसे हम अभी तक पूरी तरह से समझ नहीं पाए हैं, या फिर ये इस बात का एक अकाट्य प्रमाण है कि हमारी इंसानी इंद्रियां हमारे आसपास मौजूद हर चीज़ का पता नहीं लगा सकती। हमारी इस भौतिक दुनिया में ऐसी बहुत सी चीज़ें मौजूद हैं जो हमारी संवेदी सीमाओं के ठीक बाहर काम कर रही हैं। ये पूरा रहस्य हमें एक बहुत ही गहरा सवाल सोचने पर मजबूर कर देता है। अगली बार जब रात के गहरे सन्नाटे में कोई अजीब सी लो फ्रीक्वेंसी वाली गूंज आपकी नींद तोड़े, तो उसे नज़रअंदाज मत कीजिएगा, ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि हो सकता है कि वो महज कोई आवाज़ ना हो, बल्कि एक बहुत बड़ी वास्तविकता का संकेत हो जो अभी भी खोजे जाने का इंतजार कर रही है। अगले विश्लेषण में हम बात करेंगे एक ऐसी जगह की जहां बारिश सालों तक कभी रुकती ही नहीं। मिलते हैं।